स्वर्ग से आई है, बाजी स्वर्ग से आई है। ऊपर से एक आवाज आई, ओए ठहर जा, क्यों पागल हो गया है? ये तेरी रानी है। विश्वामित्र ने तलवार पकड़ ली, और जब विश्वामित्र ने तलवार पकड़ ली है, ऐसा ही नहीं है। हरिचंद बोले तुम क्या कर रहे हो? बोले मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहे थे। रानी तारा बोली ऐसी परीक्षा ली जाती? मेरे एक लाला था वो भी आपने ले लिया। बोले नहीं, आप आवाज लगाओ। रानी तारा ने आवाज लगाई, कोई दास मैया मैया के मंदिर से निकल पड़े। अब अयोध्या नगरी का राजपाट वापस कर दिया, बड़े आनंद के साथ में रहने लगे। इधर श्री सुखदेव मुनि बोले अब रोहित की शादी हुई। रोहित के एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम हरित रखा गया। महाराज हरित बड़े अच्छे राजा हैं। रोहित के हुए हरित के विजय विजय के चंप चंप के भृगु भृग के भरुक के एक बेटा पैदा हुआ जिसका नाम सगर रखा गया। वही महाराज सगर जिनके 60,000 बेटा कपिल ऋषि महात्मा ने जला करके राख कर दिए थे। सगर के असमंजस के असमान के दिलीप के भागीरथ के सुरत के हुए महाराज नवक के ऋतपर्ण के संदीप के सुदास के सौदास के महाराज कालिमास के अस्मक के मूल के हुए दशरथ। ये वो दशरथ नहीं जिनके घर में राम लक्ष्मण जन्म लेंगे। त्रेता युग में 2 दशरथ हुए थे। दशरथ के इडबिड के विश्वसा के खटवांग के दीर्घबाहु के दिलीप के रघु के अज के पुत्र हुए महाराज दशरथ। कहा ये भी अवध